तो कल हैदराबाद में एक बिल्ली ने भाई पूरे लफड़े करवा दिए। लेट मी टेल यू हाउ। तो बेसिकली यहाँ पे हैदराबाद में एक शिवाजी का मंदिर था जहाँ पे मीट मिलता है, एंड इसकी वजह से लोग काफी ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं कि भाई ये चीज मंदिर के अंदर आई कैसे। उसके बाद काफी सारे लोग देखने लगते हैं कि भाई ये किसने रखा है। इवन पुलिस भी आके इन्वेस्टिगेट करती है। उसके बाद पुलिस इसके रिगार्डिंग सीसीटीवी फुटेज देखती है तो पता चलता है कि एक बिल्ली थी जिसने ये रख दिया था। वेल, बहुत हरामखोर बिल्लियां हो चुकी है यो डॉग गैंग। खैर, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो भाई। मेरा यूट्यूब चैनल भी सब्सक्राइब कर दो।